بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بنگلہ دیش میں بام جو پھٹا یعنی بارود کا جو ہے حملہ ہوا 26 سے زیادہ لوگ جاں بحق ہو گئے اور کافی معصوم لوگ ہسپتال گئے. اسی طرح حیدرآباد میں دلسکھ نگر میں 36 سے زیادہ اور 100 سے زیادہ جو 36 سے زیادہ جاں بحق ہوئے اور 100 سے زیادہ جو ہے ہسپتال گئے. ابھی کچھ دن پہلے دو دن پہلے پاکستان میں کراچی میں جو یا پھر اسلام آباد سے, بہرحال یہ ساری خبریں ہم اخبار میں پڑھتے ہیں, میں تو پیپر نیوز سے اخذ کر کے بات کرتا ہوں, میں یوٹیوب پہ بھی نہیں دیکھتا ایسی چیزیں. بریکنگ نیوز جیسی بات ہوتی ہے اگر سے پیپر میں دیکھے تو پیپر کا جو واقعہ ایک تو پروف جیسا بھی رہتا ہے, کیونکہ جو حادثہ ہوتا ہے وہ یقین دہانی کے لیے آپ لوگ ٹائمز چیک کر سکتے ہیں یا یہاں کا نیو یارک پوسٹ چیک کر سکتے ہیں, ڈیلی نیوز, تو میری بات جھوٹی نہیں ثابت ہوگی. اس لیے ابھی پاکستان میں بھی 46 سے زیادہ لوگ مرے گئے اور پاکستان ٹائمز نے کل ہیڈ لائنز میں فرنٹ پیج پہ پکچر دی. یہ جو انڈیا پاکستان یا بنگلہ دیش میں جو اٹیک ہو رہا ہے, یہ حملہ ہو رہا ہے, ہمارے مسلمان پہ نام سیدھا ڈال دیتے وہ لوگ. پہلے زمانے میں ایک ڈاکو اگر سے کوئی علاقے کو ڈاکہ ڈال کر چلے جاتا تھا, اس کے نام سے دوسرے لوگ چوری کر کے اس ڈاکو کے نام پہ ڈال دیتے تھے. سیم تھنگ آج دنیا میں کہیں بھی واقعہ ہو جانے دو, وہ مسلمانوں پر ڈال دیتے ہیں. اب آپ لے لیں ہماری جو جماعتیں ہیں گروپ میں ہیں, اللہ ناپسند کرتا ہے یہ ساری جماعتوں کو, اور فرقوں میں اللہ ناپسند کرتا ہے یہ سارے فرقوں کو. اگر مسلمان جہاد کرنا ہے تو اپنی ذات کے لیے کرے, اگر سچ کا جہاد کرنا ہے تو صرف انسانوں کو دعوت دیں, انسان کو مارے مت. انسان کا جو باطل مذہب ہے اس کے ذہن میں, جو ایمان ہے اس کا بت پرستی کا, یا عیسیٰ علیہ السلام کا بھی بت بنا کے یہ بت پرستی کرتے ہیں, تو یہ بت پرستی کو نکالنے کے لیے جہاد اپنی کمر باندھ لیں اور ان کو حق کی دعوت کی طرف بلائیں. باطل کو مارنے کا طریقہ انسان نہیں, باطل کے ایمان کو مارے آپ. اب یہ میں مسلمان نہیں مارے سمجھتا, میرا ایمان ہے, کیونکہ اللہ نے ہم کو بغیر اجازت کے کوئی ایسے کام کرنے کا حکم نہیں دیا, اور معصوم کو اگر مارو گے تو ہم بھی جہنم میں جائیں گے. اب یہ جو معصوم لوگ جو مر رہے ہیں, یہ بیچاروں کو تو مذہب بھی نہیں معلوم. اب ہندوازم کو لے لیں آپ, ہندو کہتے ہیں کہ جی گنیش ایک لارڈ ہے, اس کو کسی نے پیدا کیا اور اس کا ایک انہوں نے بت بنا لیا, اور وہ بت جو ہے کئی زمانے سے ہر سال بٹھاتے ہیں پھر پانی میں پھینک دیتے ہیں, کبھی وہ سامنے نہیں آیا. کرسچنوں کا بھی یہی رونا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کا چرچ میں عیسیٰ علیہ السلام کا پتلا بنا دیے, اسٹیچو کے طور پہ رکھ دیا چرچ میں, وہاں جا کے ٹھہر کے ان سے مانگتے ہیں, اور وہ 2000 سال سے کبھی سامنے نہیں آئے. یہ بھی عبادت بت پرستی جیسی ہے عیسائیوں کی بھی. اب میں ایک چھوٹی سی مثال مسلمانوں کے لیے دیتا ہوں. ایک دکان میں آپ اگر سے کوئی سمجھو ایک ٹوپی ہی خریدے اور کاؤنٹر پہ رکھے, کاؤنٹر پہ وہ جو کام کرنے والا کیشر ہے وہ بولے گا میں نے یہ ٹوپی کا پرائس $5 جو ہے رجسٹر پہ ڈال دیا اور اسکیننگ بھی کر دیا, اب آپ پیسے دو. اب گاہک یہ بولے کہ میرے جیب میں پیسہ ہے, دینا نہیں چاہتا, ارے میرے جیب میں پیسہ ہے, خالی کہہ رہا ہے اس کو کیشر کو, دینا نہیں چاہتا. اور وہ کیشر بول رہا ہے بھائی جیب سے پیسے نکال کے مجھے دے تو میں تیرے کو پھر یہ چیز دوں گا. لیکن وہ اگر شام تک بھی نہ دے میرے پاس جیب میں پیسے ہے کہتے رہے تو شام میں دکان بند کر کے چلا جائے گا, اور وہ جو خریدنے والی بات ہے جہاں کی وہاں رہ جائے گی.
उसी तरह मजहब है इंसान का। आज इंसान कह रहा है मेरे पास मजहब है, मेरे पास किताब है, मेरे किताब में लिखा है कि जी विष्णु आया था, राम आए थे, पशुपति आया था, सुद्धा, मन्नत, लात और ये कंचा, ये सारे खुदाएं आए थे और चले गए, और ये सारे खुदाओं के नाम हिंदू को भी नहीं मालूम। और ईसा अलैहि सलाम 2000 साल पहले मरियम अलैहि सलाम के नाना दुआ करने पे मरियम अलैहि सलाम पैदा हुई, मरियम अलैहि सलाम को पैदा हुए ईसा अलैहि सलाम, ये जो दुआ का तरीका है ये इनको भी नहीं मालूम। और ये पैदा हुए, इन्होंने किसी को पैदा करके नहीं दिखाया, इसका भी फिर पुतला लगा दिया इन्होंने चर्च में। अब इनके पास वही बात है, मैं हमारे पास खुदा है, हम कह रहे बताओ। जिस तरह से वो काउंटर पे कैशर कह रहा है टोपी खरीदने वाले को कि तुम्हारे जेब से तुम पैसा निकालो और दो, मैं तुम्हारे को टोपी दूंगा, उसी तरह हम मुसलमान कह रहे कि जी तुम्हारे पास खुदा है तो फिर दिखाओ, या तुम्हारे पास भी किताब है, हिंदू के पास भी किताब है, क्रिश्चियन के भी पास किताब है, यहूदी के पास भी किताब है, सभी के पास किताब है। हमारी किताब ये कहती है कि जी चैलेंज से अल्लाह का नाम तुमको आएगा, मैंने तुमको तरीका बताया, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, 125,000 बार पढ़ लो और शक्कर एक तरफ रखो, नमक एक तरफ रखो। जब ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन 125,000 बार पढ़ लोगे, दरूद 11 बार शुरू में पढ़ो, दरूद 11 बार बाद में पढ़ो, और प्लेट के ऊपर एक प्लेट रख दो शक्कर डाल के, और इधर साल्ट का पाउडर, नमक का पाउडर डाल के एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट रख दो तुम्हारे सामने, और तुम हल्के के तौर पे 10 लोग बैठ के ये ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ के देख लो। मैं हिंदू को भी चैलेंज कर रहा हूँ, यहूदी को भी चैलेंज कर रहा हूँ, और यहाँ तक कि मैं जो है मुसलमान को भी कह रहा हूँ, क्योंकि मुसलमान का नहीं ईमान नहीं है, मुसलमान ना हो या मासूम को मानने जा रहा है ये बात गलत है। सारी दुनिया के अंदर आज बदनाम हम मुसलमान हैं, इसके पीछे क्या बात है? क्यों मुसलमान दावत का काम नहीं करता, क्यों नहीं कहता कि तुम्हारे खुदा को बताओ? अगर तुम्हारे पास किताब है तो फिर यह चैलेंज दो, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, शक्कर में नाम आएगा अल्लाह का और जो है नमक के अंदर नाम आएगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इंशाअल्लाह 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 अल्लाह चाहे तो ज़रूर आएगा। अब प्रूफ के तौर पर हम बता रहे, अब जैसे मिसाल के तौर पर इंसान मासूम है, उसकी इतनी समझ नहीं है क्योंकि वो जल्दबाज है, वो बेसब्रा है, वो कमज़ोर है कह रहे अल्लाह ताला, उसको ये बात समझ में नहीं आ रही, बुद्ध को जाके बोल रहा है कि मेरे हालात को तू सुधार दे, कहाँ से हालात सुधरते बताओ? आज 60 साल में मर जा रहा, 40 साल में मर जा रहा, पहले ज़माने में शेर और डायनासोर जैसी चीज़ें नस्लें पैदा करके अल्लाह ताला सांप बिच्छू से डराता था, आज जो है बम फूट के डर रहा है इंसान, आज एक्सीडेंट से मर रहा है इंसान, आज जो है फ्लाईओवर ब्रिजें बन रही है या घर बन रहे हैं तो टूट फूट के कमज़ोर कंस्ट्रक्शन की वजह से मर रहा है इंसान, और जो है इंसान धोखा दे के जो है एक दूसरे को जो है मारने के लिए गन पैदा करा। तो ये सारे डरने की बातें जो चल रही, अल्लाह कह रहा है मुझसे डरो, और वही डरने वाला सिलसिला चल रहा है, और वही कमज़ोर इंसान जो है बात समझ नहीं पा रहा है। अल्लाह ताला साफ कह रहे हैं तू डरेगा मुझसे अगर से तू ईमान पर नहीं रहेगा, तू तेरा खुद गिल्टी फील करेगा, तू मुजरिम अपने आप को समझेगा, तू गुनहगार समझेगा। अगर से तू सियासत में भी रहेगा तो 40-50 साल, 40 के बाद तो बीमारियां शुरू, आजकल तो 60 साल के अंदर कोरिया के अंदर इंसान खुदकशी करना चाह रहा, जापान एशिया की तरफ खुदकशी करना चाह रहा, उसके बाद में जिंदगी मजे में की नहीं है घर। जब जिंदगी में मजा नहीं है तो हम दूसरों को मार के कितने साल जी लेंगे? अगर से कितने साल सियासत में रहेंगे और कितने साल तक हुकूमतें करेंगे? अब कश्मीर जो है अगर से मुसलमानों के मेजॉरिटी है तो उसको दे दो, अगर से फलस्तीन में मुसलमान वहाँ इनकलाब या फिर वहाँ जदोजहद कर रहा है आज़ादी की तो उसको दे दो। नहीं दे सकते, प्रूफ भी नहीं कर सकते तुम्हारे पास खुदा है, तुम खुदा का प्रूफ भी नहीं करते। अब हम मुसलमान देखो बता रहे, बांसुरी जिस तरह होती है तुम बजाते हो लेकिन उसकी मुस्की तुम सुनते हो, अल्लाह ताला हमारी सुन रहा है हम बता रहे हैं, अल्लाह ताला हमारे सामने ही नमाज के अंदर मौजूद है, वो हमको देख रहा है, हम उसको देख रहे हैं कह रहे हैं, और अल्लाह ताला का नाम अल्लाह का शक्कर में आएगा और जो है नमक में आएगा। मैं तुम्हारे साथ नहीं होऊंगा, मैं तुमको बता रहा हूँ, तुम अकल की जो है जो थोड़ी सी अकल को इस्तेमाल करो। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखो मेरी निशानियाँ हैं, मैंने दुनिया बनाई, पैगंबरों को भेजा,
बेशुमार पैगंबरों, मैंने किताबें भेजी। अगर से आदमी ये सोचे कि इंसान अगर से मजहब बनाता इंसानों का तो एक ही किताब होती दुनिया में। इंसान अगर से मजहब बनाता सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम या फिर राम होते या बुद्धा होता या जो है फिर जो है गुरु नानक जैसे आज जो समझ रहे हैं, एक इंसान ही होता। ये इंकारनेशन की जो बात तुम बेवकूफ़ों की तरह सोचते हो, इंकारनेशन का हिस्सा रहता तो इंसान को बचाने के लिए भी जो है उन्हें आके बोलता ये देखो ये काम गलत जा रहा है दुनिया में। यहाँ सिर्फ इम्तिहान के तौर पर तुम जो नेकी करोगे तुमको जन्नत मिलेगी। अगर से तुम इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में दो हफ्ते में जो वाक़ात हुए उसके पीछे देख लो। मैं चैलेंज से कहता हूँ, हिंदू अपने आप को हिंदू सच्चा है समझ के मुसलमानों को मार रहा है, क्रिश्चियन मैं सच्चा हूँ करके वो पूरी दुनिया के अंदर गंदगी फैला रखा है। अगर से क्रिश्चियन सच्चा होता तो उन्हें न्यूक्लियर बनाता ही नहीं था, हिंदू सच्चा होता तो इंडिया के अंदर न्यूक्लियर बनता ही नहीं था। अब जो हमारे मुसलमान जो न्यूक्लियर बनाए वो ईमान के कमज़ोर है, जबकि अल्लाह ने फरिश्तों को भेजा था दुनिया में जब बदर की लड़ाई की, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज तक 1965 की जंग पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ने बताया कि फरिश्तों को भेजा अल्लाह ने। अरे कलमे की नस्बत को नहीं समझते, अल्लाह को नहीं समझना चाहते, अल्लाह नज़र नहीं आने वाला है भाई, किससे लड़ोगे तुम? अगर से सरदार है तो उसको क्यों नहीं समझ में आ रहा कि सबके खुदा है तो फिर नफरत क्यों कर रहा है मुसलमान से? अगर वो कहता है मुसलमान झूठा है, कहता है सरदार, जबकि गुरु नानक खुद नमाज पढ़े। हिंदू कहता है कि जी हमारा जो है खुदा का नाम तुम्हारे कुरान में है, तो किताब में तुम्हारे कुरान में तुम्हारा हिंदू का गाड का नाम है बल्कि तुम खुशी से बोल रहे, सेटिस्फाई हो गए। क्रिश्चियन भी बोला कुरान की जो है वो जो कापी जो बाइबल से ली गई बोल के उन्हें भी सेटिस्फाई। जूश भी बोल रहा कि जी पहले जितने भी चिल्ड्रंस ऑफ इसराइल के प्रॉफिट्स है वो हम लोग तो चूज किए गए भाई, हम ही सिर्फ जन्नत में जाने जा, पूरे गार्बेज बोल रहा हूँ। उसके बावजूद भी दुनिया के अंदर नफरत की वजह से जूश जो है ये फलस्तीनियों को मासूमों को मार दे रहा, जाकर देखो आँख खोल के देखो। खाली मुसलमान के ऊपर रोने के वास्ते जिंदगी जो है तुम लोगों ने बना ली, तुम्हारे पास 60 साल की भी जिंदगी नहीं। आज हादसात मार डालेंगे तुम्हें, सैलाब मार देंगे, जलजले मार देंगे और प्लेन क्रैश मार देगा तुमको जो है, आज फ्लाईओवर ब्रिज जैसी गिर के बिल्डिंगें गिर के मार देंगे और तुमको जो है दुनिया में जितने भी जो है आज बम हो रहे हैं वो मार देंगे। यानी वक्त तुमको देगा ही नहीं इस्लाम को समझने का। पहले से इरादा करो कि अल्लाह का चैलेंज मैं दिया हूँ शक्कर में और जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नमक में आएगा, चैलेंज के तौर पे दिया हूँ। अगर से तुम सच्चे हिंदू हो तो मुसलमान से झगड़ा छोड़ो, तुम सच्चे क्रिश्चियन हो तो जो है तुम्हारी ये तुम्हारी क्रिश्चियनिटी को फैलाना भूल जाओ। तुम क्रिश्चियन सिर्फ यूरोप में फंसे हुए हो, तुम हिंदू सिर्फ इंडिया में फंसे हुए हो, तुमको अनसीन यानी नज़र नहीं आने वाला खुदा पूरी दुनिया के अंदर है, इस्लाम का खुदा सारी दुनिया के अंदर है, तुम ये बात समझ नहीं पा रहे हो। तुम जो गेम खेल रहे हो मुसलमानों के साथ, उनको बदनाम करके मुसलमान को जो है तुम बम दुनिया में फैला रहे हो, या चाहे इंडिया में डालो या हैदराबाद में डालो, इंडिया में हैदराबाद में डालो या तुम पाकिस्तान में डालो कराची में या फिर बांग्लादेश के ढाका में डालो, कहीं भी डालो, लेकिन इससे तुम्हारा कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है। मैं कान खोल के सुन लो कह रहा हूँ, जूश और क्रिश्चियन और हिंदू, तुम्हारा कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। अल्लाह ने साफ कह दिया है सब के सब मेरे सामने आएंगे और सब के सब जहन्नुम में जाएंगे। यहाँ तक कि मुसलमान भी ऐसा बेईमान अगर से वो जो है फसाद के ख्याल से अगर वो जाके मासूमों को मार रहा तो वो भी जहन्नुमी है। अगर अल्लाह ताला कह रहा है जहाद करना है, दावत दो, सिर्फ मैं सिर्फ दावत देता हूँ, मेरा मकसद ज़िंदगी का दूसरों को बचाना है। कोई इंसान आज तक ऐसा नहीं आया कि सारी इंसानियत को बचाने वाला, कोई इंसान आज नहीं सोचता कि सारी इंसानियत को हम बचाएंगे, कोई मजहब ये नहीं सोचता कि हम सबसे मोहब्बत करेंगे, कोई इंसान ये नहीं समझता मैं इंडियन हूँ, पाकिस्तान बांग्लादेश हूँ यही कहेगा, कोई इंसान ये नहीं कहेगा कि मैं अमेरिकन हूँ फ़ख्र से, सब यही बातें महदूद अपने अपने बॉर्डर्स हैं अपने अपने गुरूर के। और कोई इंसान ये नहीं कहेगा कि सबकी लैंग्वेज एक है, नहीं कहेगा कोई भी, सब यही कहेंगे कि मैं सच्चा हूँ मैं सही हूँ, यहाँ तक कि मेरी ज़ात भी ऐसी समझती है। अल्लाह मुझे माफ़ करे, अल्लाह मुझे माफ़ करे, मैं सिर्फ और सिर्फ जो मासूमों को मार रहे हैं ये काम बहुत गलत हो रहा है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो या क्रिश्चियन हो, लेकिन मैंने पहले ख्वाब देखा रात में और आज बना रहा हूँ। अल्लाह ने मुझे इशारे में बताया हिंदू और ये क्रिश्चियन कर रहे हैं,
ये दुनिया के अंदर ये ऑक्यूपाई करना चाहते, हरगिज नहीं हो सकता। एक वक्त ब्रिटिश सोचा था, आज कंगाल हो गया। एक वक्त रशिया अपने आप को सुपर पावर समझा था, कंगाल हो गया। इससे पहले खैसर और कसरा जैसों को अल्लाह ने ढा दिया। हजारों कुरान पढ़ो, अल्लाह के हो जाओ। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बिस्मिल्लाहिर रहमान।